गाइज आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप फनी वाले साउंड इफेक्ट फ्री में कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको इसके लिए एक भी पैसा नहीं देना है, आप इसको फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप भी कोई ऐसी वीडियो क्रिएट करते हैं जिसमें आपको ऐसे साउंड इफेक्ट की जरूरत पड़ जाती है तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको इसी बारे में बताऊंगा। आपको एक चीज और बता देता हूँ, वीडियो पूरा ध्यान से देखिए तभी आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। स्किप करेंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मेरे चैनल पे ऐसा ही कंटेंट मिलता रहता है और मुझे आशा भी है कि आप सब्सक्राइब जरूर कर भी दोगे। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करके हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत होगी। एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड करना है मैं इस वीडियो में कहीं पर भी आपको बीच में बता दूंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए, नहीं तो आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आ सकती है। तो जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है कॉमेडी साउंड इफेक्ट। एप्लीकेशन बिल्कुल न्यू है। यहाँ पर देखिए कितने सारे साउंड इफेक्ट हैं। यहाँ आपको अलग अलग टाइप के, अलग अलग कैटेगरी के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगी। देखिए, और बहुत सारे आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। आप यहाँ पर प्ले करके, यहाँ पर प्ले वाले ऑप्शन में यहाँ पर प्ले करके साउंड इफेक्ट को सुन सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर रेड कलर में डाउनलोड का बटन दिख रहा है, आपको इसमें क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप डाउनलोड के बटन में क्लिक करेंगे तो आपसे परमिशन मांगेगा, इसको अलाउ कर दीजिए। इसके बाद ये डाउनलोड सक्सेस हो जाएगा। अब इसको आपको देखने के लिए फाइल मैनेजर में जाना है। यहाँ पर लोकेशन आपको बता देगा तो आप यहाँ पर देख लीजिए। इसके बाद डिसमिस कर दीजिए। यहाँ पर एक फिर छोटा सा ऐड चलेगा, इस ऐड को आप कट कर दीजिए। डाउनलोड सक्सेस हो जाएगा। तो प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अब आपको मैं बता देता हूँ कि इसको आपको डाउनलोड कैसे करना है एप्लीकेशन को। तो डाउनलोड करने के लिए सिंपल से आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है। तो यहाँ पर आपको प्ले स्टोर में सर्च बार में सर्च करना है नाइजीरिया साउंड इफेक्ट। देखिए मैं सर्च कर रहा हूँ। जैसे ही मैं सर्च करता हूँ तो यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा, न्यू पेज। तो यहाँ पर आपको सबसे पहला वाला जो दिख रहा है, आप इसका ध्यान से आइकन भी देख लीजिए। आपको इस वाले में क्लिक करना है और इसको डाउनलोड कर लेना है। 4.3 के इसके रिव्यू हैं, बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। तो आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दो, वीडियो को लाइक शेयर कर दो, एक अच्छा सा कमेंट कर दो, क्योंकि मेरे चैनल पर ऐसा एक कंटेंट मिलते रहता है। मिलता है हम नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।